बिसम अल्लाम मैं हूँ अकेले शजाद और आप देख रहे हैं एफ़ एस पी के ट्रेंड्स कुलुश ऊस्मान किस नंबर एक सौ सात के तजिया नंबर फोर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं इसीलिए आज के हमारे मौजूद को किस तरह रहेंगे मंगोलों की एंट्री कन्फर्म हो चुकी कौन सा अदाकार लिया गया है मंगोल कमांडर के तौर पर इसके साथ साथ जिक्र करेंगे कि स्मान पर के मज़ीद दुश्मन तो पड़ रहे हैं या उस्मान का कोई नया दोस्त आ सकता है आज के हमारे यही रहेंगे लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने FSP के टेंस को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिएगा मंगोलों की एंट्री आने वाली किस्त या उसके बाद आने वाली किस्त में हो सकती है और कुछ तस्वीर भी सामने आई थी और इसके बाद एक विलन की तस्वीर भी सामने आई थी जिसके लिए एक मशहूर अदाकार को लिया गया है जिसका नाम ओनूर है और बहुत से नाजीन उसे जानते भी हैं इससे एक बात कन्फर्म हो चुकी है कि किस नंबर एक सौ सात या आठ में मंगोल आ सकते हैं लेकिन चूँकि उस्मान बे के बहुत से दुश्मन बढ़ रहे हैं और इसके साथ साथ पिछली एपिसोड में देखा कि इसमान खातून के हाथों एक अल्प की शहादत भी हो चुकी है तो क्या उस्मान बे के किसी ने दोस्त की एंट्री हो सकती है इस पर बात करने से पहले आपको बताते चलें कि हो सकता है कि आने वाले एक साथ में मंगोल ना सिर्फ यनी शहर में आए बल्कि कूनिया में ही सुल्तान अलाउद्दीन को कत्ल कर डालें इसकी वजह से इस महानातून को वहाँ जाना पड़े यानी आने वाली एक साथ में हम महल भी देख सकते हैं और रही बात उस्मान बे के नए दोस्त या नए अल्प की तो उम्मीद की जा रही है कि एक नया अल्प शामिल किया जाएगा एक या दो भी हो सकते हैं और उनमें से एक तारीखी किरदार भी हो सकता है अब वो तारीख किरदार अक या हसन अलप या फिर शमसा चावल की वापसी होती है इस हवाले से वक्त ही बताएगा लेकिन आप अपनी राय जरूर दीजिएगा कि कौन से अल्प की आप चाहते हैं कि इंट्री हो मजीद अपडेट्स और बेहतरीन तजिये के लिए एफ एस पी के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अल्लाह हाफिज